नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मु नीलाचल परिडा ओडिशा पोल्ट्री फार्मिंग चैनल आ गोटे अध्याय को आपको स्वागत करुँ। आज विषय वस्तु है पोल्ट्री फार्म रे कुकुड़ार पोस्टमॉर्टम करवाटा पार्ट 2 आम यार वॉल्यूम 2 पर आज कथा कुकुड़ा फार्म रे कहीं पोस्टमॉर्टम करवा जिनसर दरकारी कहीं मुझे संक्षेप में कहीदेवी ये गोटे एका मध्यम जो थे आम गोटे मला कुकुड़ा को फिंगिया पूर्व आम जापर कुकुड़ा डिजीज कौन आउ एटा जानला आम आउ बहुत गुड़ाए कुकुड़ा को से डिजीज रु बचाई पार। चलतु आज विशेष कथा न होकर आम पोस्टमॉर्टम को आज टॉपिक रमर श्वासनली खाद्यनली एवं फैटी लिवर उपर आज विशेष आम फोकस करवा। थैंक यू। कुकुड़ा को चाहिए आम दी पट काढ़ी पार चाहिए आम पछरू तार ब्रेस्ट साइड रू बाहर करवा किंबा चाहिए आम तार एकदम थंटरू काटिकी बाहर करवा किंतु बेस्ट तरीका हूँ थंटा आड़ बाहर करवाटा कहीं थंटा आड़ जदि बाहर करम कुकुड़ार सबकि जिनस जना पड़ो। चलते अब कुकुड़ा थंटा आड़ काटा आरंभ करवा। जिते आम कुकुड़ा को काटुंट थंटरू ये दीटा नली बाहर गोटे खाद्य नली गोटे श्वास नली आमर खाद्य नली टी कटि जाइए ब्लड ये आसूँ देखुए एकदम फ्रेश ब्लड माने बार्डर जस्ट मोर्टालिटी होती तीट जगह नली आम जदि भल है देखा ताले प्रथम नलीटा को आम नवा श्वास नली जो थे आमर बार्ड निश्वास प्रश्वास नुहे खाद्य नली थी ब्लड को आम पानी मध्यम सफा करदे सफा करदे आमको सब जिन क्लीयर जना पड़ जाव आम जमी काटी काटी जापर खाद्य नली क्लीयरली जना पड़ इसोफेगिया खाद्य नली रे आपण देखिए ये पाखापाखि दीटा शिर पेट भर ओल जा गोटे है श्वास नली गोटे है खाद्य नली को प्रथम आप अनुधान करूँ कहीं खाद्य नलू आमर बहुत गुड़े प्रॉब्लम विषय जना पड़ो बार्ड को जदि किसी इन्फेक्शनल प्रॉब्लम थी ताहले भी से खाद्य नली जना पड़ो। देखो ए आमर खाद्य नली रो कलर जो देखा एकदम ट्यूब रो कलर जमती रहा कथा ठीक मीट रो कलर परिका अच्छी ये कौन सी स्पॉट नहीं जदि ये धला धला स्पॉट देखा जाता कैजुअली धला स्पॉट देखा जाए जो मैंने मेस बेस फीड रे माने जो आमर माछर वेस्ट रे फीड तैयारी हुए नॉन वेज फीड से इन्फेक्शन प्रॉब्लम बहुत हुए जो धला धला स्पॉट हम कि जदि रक्त कणिका आमर से देखा जाता रक्त छुआ जाए मैंने किसी इन्फेक्शन बोली भावी था खाद्य नली साइड रू आमर बार्ड एकदम बहुत बढ़िया अच्छी। एबे आम अन्य जो कि आम श्वास नली को चेक करवा काले जदि बार्ड रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम थे आम तो प्रथम भाग वीडियो रे भी देखिछंती जे कुकुड़ार कौन से रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम नहीं किसी भी तार ना नाक जाम अच्छी ना नाक सिंघाणी अच्छी बहुत बढ़िया कंडीशन रे बार्ड आमर माने रेस्पिरेटरी साइड बहुत बढ़िया थिला। देखो यहाँ को जो आप श्वास नली की देखिए से जस्ट टी चिपचिपा टाइप पदार्थ देखा तरल पदार्थ देखा से तरल पदार्थ जदि नहीं माने बार्ड को प्रॉब्लम अच्छी कोल्ड किसी प्रॉब्लम ना आ श्वास नलीटा आपको ड्राई लगे सुखिला लगे जदि बेसी चिपचिपी अच्छी जदि माने हाथ को अठाड़िया अठाड़िया लगुच ताने आप जानवे बार्ड को गाउट किंबा इंटरनल किसी हेवी प्रॉब्लम अच्छी जो थे बार्ड रेगुलर कौन ना एकदम जोर जोर रे धक्कौ थी। चलते बर्तमान आम तार तलीपेट आड़ काटा आरंभ करवा प्रथम एकदम बहुत आराम आम तार ऊपर स्किन टाक बाहर करवा कहीं स्किन रू आमर बहुत गुड़े जिनस जना पड़े सब बार्ड को आम ऑपरेशन कला से ध्यान दबा जे ताको स्मूथली काटिबा से समय नब गोटे बार्ड को आप ऑब्जर्व कर पाखापाखि अध घंटा समय नब किंतु अध घंटा आम तार प्रॉब्लम जापर। देखो बर्तमान आम ऊपर लेयर टाक बाहर करदे ए ऊपर लेयर टाक जिते आप बाहर करेंगे गोटे सुंदर जिनस देखा आसुच्छी जदि सेमती किसी मेजर प्रॉब्लम नहीं
देखो एबे आम बाड़ को खोलला पर पूरा पेटटा खोलला पर देखिले जे आमर ये तंतु टाइप रो धड़ा बुड़बुड़ियाणी घरा टाइप रो आमर जाली टाइप रो किछि देखा जाउछि से सब होउछि बाड़ जो लगातार पेंटिंग रहे जो जबरदस्त धकेबा आरंभ करे फैट गुड़ाक तार बाहर को बाहरी आसे ए सब जिनस को आप ध्यान देखिपारे। बाकी मसल साइड रू बहुत बढ़िया अच्छी बाड़ मसल्स रे मीट भी सफिशिएंट अच्छी ताने बाड़ को तो बाहर जना पड़े बाड़ को इकोलाई जमा हो न कहीं इकोलाई हेले तार बॉडीर फैट सबको मेल्ट करके बाड़ निजे ही बंचबार सर्वाइविंग यूज कर दिए सब हाड़ बाहर पड़ता था से प्रॉब्लम आमर ये ना। बाकी एवं चलते आम बाड़र लिवर साइड को खोलिया या खोलला बेले सब जाग्रत खोलिया टिके टिके काटिए कहीं जदि को गोटे ऑर्गन कटिक ब्लीडिंग हो गला ब्लड आसला आम कौन एक्जाक्टली प्रॉब्लम है भितर आम जापर ना। वीडियोटा आउ बेसी लंबा करवानी आम 10 मिनट 8 ରୁ 10 मिनट खंडे वीडियो कथा मैक्सिमम 2 मिनट कथा होप आप ध्यान में देखिए। देखो पोस्टमॉर्टम सब फॉर्मेट जाना दरकार जिते आप चेस्ट पोर्शन को खोलुंट प्रथम आपन को कौन देखा डायरेक्ट आम बाड़ को ये खोलिकी देखिए माने ये आमको टे पानी देखा ये जो पानी देखुं हल्का पानी रहिबो हार्ट ऊपर देखंतु ऊपर नेटटा जो हार्ट रो ता ऊपर भी पानी भरिकी अच्छी एडी देखंतु आमर तार हार्ट पाखरु किसी धला धला टाइप देखा जाउची एडा एक्चुअली होची प्लाज्माटा कौन ना तार कौन प्रॉब्लम है आम पर देखिए प्लाज्मा कौन ये आरबीसी ब्लड रो ही गोटे पार्ट ब्लड रो गोटे पार्ट देह भितर से कहीं आसे कहीं बाड़ को लगातार पेंटिंग रहिबो किबा कोड गोटे इन्फेक्शन जदि हला बोले से बाट देकरी बाहर को बाहर चलते एतिक प्लाज्मा रहिबो ये एक्चुअली एसोफोनियास रो कारण हो पारे। एसोफोनियास शीत दिन भी हो पार खरा दिन हम यहाँ शीत दिने राति जना पड़े आ खरा दिन यहाँ दिन में जना पड़े। चलते एवं आम देखा ए गोटे बहुत सुंदर जिनस देखु मुझे मार्क कर दुटा जिनस आमर जो लिभरटा अच्छी कुकुड़ार लिभर धीरे धीरे डैमेज होगा जाइए माने लिभर इन्फेक्शन हो जाइए कैजुअली लिभर जो देखा लिभर एकदम काच परिका चिकचिक मारथिबा दरकार एंड लिभर एड्स गुड़ा को आम ध्यान देवा विशेष करके जो लिभर एड्स गुड़ा अच्छी एड्स गुड़ाक आमर एकदम धारुआ हवा कथा देखो एपट साइड लिभरटा जमी आम धारुआ अच्छी किंतु आम लेफ्ट और राइट दीपट जगह जो लिभर को देखा ताल आम लेफ्ट साइड लिभर टी प्रॉब्लम अच्छी केमी देखु आम लिभर प्रॉब्लम टाक जो देखा देखो ये धारुआ न होकर गोलई हो जाइए लिभर जी आमर धारुआ रही जानवे सी हेल्दी लिभर गोले हो जाइए माने सी फैटी लिभर आड़ को गति कर फैटी लिभर कौन पे प्रॉब्लम हुए जदि आपंकर पानी रे किसी बैक्टीरिया कि वायरस आसला ताले लिभर धीरे धीरे फैटी लिभर आड़ गति कर फैटी लिभर गोटे बहुत बड़ डिजीज फैटी लिभर रे बार्डर मोर्टालिटी कंपलसरी आपड़ देखिए जी लिभर गुड़ाक आप सार्फ एज होकर अच्छी बार्ड से हेल्दी होकर सब सार्फ एज जदि नहीं ताने आप जानवे किसी ना कि गोटे प्रॉब्लम आरंभ है। चलते आज वीडियो को एडी रखा।